तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे न्यू ब्लॉग में। तो हम लोग जा रहे हैं, हमारे दोस्त के जो पापा हैं वो ट्रक चलाते थे, तो उनका जो ट्रक है वो कहीं पलट चुका है। तो हम जा रहे हैं उनको देखने के, यहाँ कि ट्रक कहाँ पलटा हुआ है। तो चलिए देखते हैं। तो जैसा कि आप सब देख रहे हैं कि ये सामने जो दिख रहा है ट्रक वो पलट चुका है। तो अभी हम इसके पास जा रहे हैं। तो देख सकते हैं आप लोग, ये देखिए भाई साहब, पूरा ट्रक पलट गया है, सिलेंडर से भरा था। देखिए आप सब लोग, यहाँ पे सब लोग काम कर रहे हैं, सिलेंडर को निकाल रहे हैं। और ये ट्रक पलटा हुआ है खेत में। तो मुझे लगता है काफ़ी देर से पलटा हुआ है। देखिए सब सब लोग आरे बगल सब टहल रहे हैं। तो अभी ये छोटे छोटे बच्चे जो है देखने आए हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो अभी क्रेन आने वाला है, तो इस ट्रक को निकालेगा। तो यही लड़का है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्रेन आ चुका है। तो अब इसको निकालेंगे। तो देख सकते हैं कि